चैलेंज ये होगा कि इसमें मैंने दिया वो 1 घंटा कोई भी बात नहीं करनी, चुप रहना। दोस्तों इसको मैं हंसाने की कोशिश करता हूँ, कुछ बोले भी तो सही ना। ओ यार गाइस अभी नहीं बोल पा रही। गेम खेलनी है भाई, गेम खेलनी है। अबे गेम खेलनी है बताओ। अबे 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 बंद हो जाएगी गेम। गेम खेलनी है। अबे यार चुप है। चलो खैर है गाइस, गेम खेलनी है? गेम खेलनी है भाई। मोए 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 मोए। चले गाइस ये बोल ही नहीं रही यार, बोलो ना। अबे कुछ तो बोल लो भाई, कुछ तो बोलो। 10 मिनट हो गए, कुछ तो बोल लो। हाँ। गाइस इसकी दोस्तों का ना मैसेज आया हुआ है, ठीक है तो ये सुनेगी अभी, देखना। हम सब तो ठीक है, आप कैसी हैं? कहाँ बिजी थी, आई नहीं है। चलो रिप्लाई देना बहना, रेडी गो। बोलो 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 यार shit। अबे ये मैसेज का रिप्लाई नहीं दे रही, इतनी प्रो प्लेयर कैसे निकल गई। पीना है पानी, पानी पीना है बेटे, पियो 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 पियो। अबे पूरा खत्म करके देते हैं गाइस इसको। ये लो यार, क्या है याद रखेगी गाइस ये। गाइस मैंने सोचा इसको तंग किया जाए, साथ में गेम खेलो ताकि मैं इसको तंग करूं और बोले ताकि हारे। आधा घंटा रह गया बस, आधा। दे दे भाई भाई साहब, अब क्या बोलेगी वो। भाई मैसेज लाया हुआ है, बैन मैसेज लाया हुआ है आपके दोस्तों का। अबे लड़ाई करने आ गया। अबे अबे गाइस इसको क्या हो गया। चलो ठीक है गाइस इसको दे देते हैं यार, बोलेगी तो नहीं है ये सानी। गाइस अभी मुझे मार के गया 5-6 देखना गाइस। आप लोग इसको आज मैं बुलवा के रहूँगा, देखना। ओए ओए बोल बोल कुछ बोल जल्दी बोल। गाइस ये नहीं बोलती कुछ है गाइस, इसको छोड़ देते हैं और मैं अपनी गेम खेलता हूँ। तो यार मैं जो वो ये वाला चैलेंज हार गई हूँ, क्योंकि मेरी हंसी निकल आई थी और मैं बने हुए हंसाने की कोशिश की। तो आप वीडियो में देखना, तब मैंने इधर में बाद में मेरी हंसी निकल आई थी। तो ये थी हमारी अच्छी वीडियो, लाइक करना कमेंट करना मेरे दिन सारा कल की वीडियो में अभी दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। हमारे साथ रोज़ रहिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।